दोस्तों आज मेरे पास ये देखिए PVT 501 एम्पलीफायर आया है। और ये एम्पलीफायर दोस्तों स्ट्रेंजर का नहीं है, किसी दूसरे कंपनी का है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। और इसमें फ़ाल्ट क्या है दोस्तों, इसमें जो है इसका आवाज़ सही नहीं आ रहा है और आवाज़ इसका जो है बिल्कुल ही बेकार है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एम्पलीफायर को ऑन करता हूँ और आपको इसका जो है साउंड सुनाता हूँ। पहले आप साउंड सुनिए इसका, उसके बाद जो है इसको रिपेयर करेंगे और इसमें क्या फ़ाल्ट है आपको दिखाएंगे। तो यहाँ से ऑन करते हैं, अभी वॉल्यूम को बढ़ाते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसमें जो है कभी कभी आवाज़ ठीक हो रहा है और उसके बाद कभी कभी इसका आवाज़ जो है ख़राब हो रहा है। बिल्कुल ही अच्छा नहीं आवाज़ है इसका और कभी कभी ठीक बज रहा है। तो सबसे पहले जो है इसको खोलेंगे और खोल के देखेंगे इसमें ऐसा क्या फ़ाल्ट है जिसके वजह से ये कभी ठीक हो जा रहा है और कभी वापस एक ऑटोमेटिक ख़राब हो जा रहा है इसका आवाज़। तो वीडियो में बने रहे दोस्तों, मैं आपको दिखाता हूँ इसमें क्या फ़ाल्ट है। तो सबसे पहले खोलते हैं इसको और आपको दिखाते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं कैमरे को कर लिया हूँ सेट और मशीन को भी खोल लिया हूँ और इस तरह का फ़ाल्ट है, इसमें आवाज़ की फ़ाल्ट है। तो इसको कैसे रिपेयर करना है और स्टेप बाय स्टेप इसको क्या क्या करना है मैं आपको दिखाता हूँ। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों, किसी भी एम्पलीफायर का सबसे पहले जो है वोल्टेज टेस्ट करना होता है। वोल्टेज ओके होने के बाद उसके बाद उसमें कोई काम करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं एक मल्टीमीटर देता हूँ और इसको 200 वोल्ट के रेंज में सेट करता हूँ और आपको इसका वोल्टेज पहले टेस्ट करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैं एक प्रोब को ग्राउंड करता हूँ और मशीन हमारा चालू है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, इसका यहाँ पर प्लस सप्लाई है इस साइड। तो यहाँ पर देखिए 43 वोल्ट। यहाँ पर चेक करते हैं माइनस साइड, यहाँ पर इसका माइनस साइड है दोस्तों। यहाँ पर देखिए 43 वोल्ट माइनस, ये सप्लाई ओके है। और इसमें जो लगा हुआ है दोस्तों ट्रांजिस्टर, वो 5200 और 1943 नहीं है। इसमें सारा का सारा ट्रांजिस्टर जो है 5200 है, क्योंकि ये NPN एम्पलीफायर है। तो इस बात को ध्यान रखें। और यहाँ पर देखिए मैं ड्राइवर बोर्ड को खोला हूँ, यहाँ पर इसका ड्राइवर बोर्ड है। तो देखिए दोस्तों, मैं आपको बता दूँ कि अगर आवाज़ से रिलेटेड कोई फ़ाल्ट आता है तो हमारा 99% डाउट जाता है इस ड्राइवर बोर्ड पे। यहाँ पर जो लगा हुआ है इस पर डाउट जाता है और उसके बाद यहाँ पर नीचे लगा हुआ है इसका बेस ट्रेबल बोर्ड, उस पर। ये दो बोर्ड ऐसा है जो कि आवाज़ की क्वालिटी को ख़राब कर सकता है। हालांकि इन दोनों बोर्ड में कोई भी कर सकता है, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है यहाँ से ही होगा, वहाँ से भी हो सकता है। तो इस बात को भी ध्यान रखना चाहिए। तो यहाँ पर हमारा देखिए दोस्तों, चैनल का तो वोल्टेज टेस्टिंग हो गया, इसका सप्लाई ओके है। और अभी इसका जो है ये है ड्राइवर बोर्ड और इसका वोल्टेज टेस्ट करना है। तो मल्टीमीटर को यहाँ पर 200 वोल्ट पर सेट है हमारा और यहाँ पर इसका जो है ड्राइवर बोर्ड का वोल्टेज, कुछ वोल्टेज टेस्ट करना ज़रूरी है जो कि सबको चेक करना चाहिए। तो यहाँ पर हमारा प्लस सप्लाई है, यहाँ पर देखिए यहाँ पर है हमारा प्लस सप्लाई जो कि 44 वोल्ट है, ठीक है। यहाँ पर है हमारा दोस्तों माइनस सप्लाई जो कि यहाँ पर भी 44 वोल्ट है, ओके है। 1-2 वोल्ट और चेक करना है इसमें। यहाँ पर देखिए दोस्तों, आवाज़ की समस्या यहाँ पर जो है इनपुट स्टेज से भी आता है। तो यहाँ पर 2 ट्रांजिस्टर लगा हुआ है, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक और ये 2 ट्रांजिस्टर जो है इनपुट स्टेज का है। तो इसका वोल्टेज टेस्ट करना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर भी वोल्टेज मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों, वो 2 ट्रांजिस्टर जो है उसके दोनों एमीटर जो है, दोनों ट्रांजिस्टर का एमीटर आपस में जुड़ा हुआ होता है और वहाँ पर जो है 0.5 से लेकर 0.6 तक वोल्टेज मिलना चाहिए। तो यहाँ पर मैं चेक करता हूँ, यहाँ पर देखिए दोस्तों 0.6 ये हमारा ओके है, ये हमारा ओके है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। तो इस कंडीशन में अभी देखिए बेस वोल्टेज को भी चेक करना ज़रूरी है, क्योंकि बेस वोल्टेज से ही हमारा आवाज़ सही और अच्छा होता है। तो यहाँ पर देखिए बेस वोल्टेज हमारा 0.3 वोल्ट। अभी इसको 20 वोल्ट पे रेंज में सेट करते हैं और यहाँ पर देखिए 0.35। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, बेस वोल्ट तो हमारा ओके है, उसके बाद भी इसमें जो है आवाज़ ख़राब आ रहा है। तो इसका क्या कारण हो सकता है? यहाँ पर देखिए बेस वोल्ट ओके है हमारा, उसके बाद भी इसमें आवाज़ की क्वालिटी जो है अच्छी नहीं है। तो एक बार अच्छी तरीके से चेक करेंगे। तो ठीक है दोस्तों, और यहाँ पर
इस बोर्ड को जो है थोड़ा सा उल्टा करके देखेंगे कोई रेजिस्टेंस जला हुआ तो नहीं है। तो यहाँ पर मेरे को इसमें कुछ भी जला हुआ नहीं दिख रहा है। यहाँ पर केवल एक रेजिस्टेंस है जो कि थोड़ा सा हीट है। और यहाँ पर देखिए दोस्तों एक कैपेसिटर है जो कि ये फुला हुआ है थोड़ा सा। यहाँ पर देखिए ये फुला हुआ है, तो इसको चेंज करेंगे। हालांकि ये कैपेसिटर जो है दोस्तों आवाज़ से मतलब नहीं है इसको। यहाँ जो ये कैपेसिटर है ये दूसरे सेक्शन का है। तो इसमें अभी क्या चेक करेंगे तो मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले एक बार इसका फिर से आवाज़ चेक कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों इसका आवाज़ जो है अच्छा नहीं है, बिल्कुल बेकार है। तो अभी मशीन को ऑफ़ करते हैं। यहाँ पर देखिए मैं मशीन को बंद कर लिया हूँ। और दोस्तों यहाँ पर जो है अभी इसका जो है ये ट्रांजिस्टर जो है सभी चेक करेंगे, क्योंकि जो मोटा मोटा चीज़ है उसको चेक करना ज़रूरी है। तो मल्टीमीटर को बीप रेंज में सेट कर लिया है और यहाँ पर चेक करते हैं। पहले सबसे पहले इधर से चेक कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों यहाँ पर लगा है, यहाँ पर देखिए लगा है 2SA 940 और यहाँ पर होगा 2073। तो यहाँ पर 2073 है, यहाँ पर भी 940 और यहाँ पर भी 2073। तो इसको चेक करना है पहले। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों जो 940 है ये PNP होता है। तो इसके बेस पर जो है नेगेटिव प्रोब को रखेंगे और यहाँ से इसको चेक करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारा 500 से ऊपर रीडिंग है, ये ओके है। यहाँ पर ये भी ओके है। यहाँ पर जो है ये NPN है, तो इसके बेस पॉइंट पर जो है रेड प्रोब को रखेंगे और चेक करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों ये ट्रांजिस्टर भी हमारा ठीक है। अभी इस साइड का चेक कर लेते हैं। तो ये है हमारा PNP, यहाँ पर चेक करेंगे। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों इसमें जो है यहाँ पर देखिए दोस्तों इसमें रीडिंग नहीं आ रहा है फिर वापस चला जा रहा है। तो अभी इसको चेक करते हैं। यहाँ पर फिर से NPN लगा है, तो ये भी ठीक है हमारा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो एक ट्रांजिस्टर है इसमें देखिए मैं चेक कर रहा हूँ, तो यहाँ पर देखिए रीडिंग आ रहा है फिर से चला जा रहा है। तो इस तरह का नहीं होना चाहिए, तो इस पर डाउट है। और यहाँ पर छोटा जो ट्रांजिस्टर है इसको भी चेक कर लेते हैं एक बार। और दोस्तों यहाँ पर जो जीनर लगा हुआ है उसको भी चेक करना ज़रूरी है। तो सबसे पहले जीनर को चेक करते हैं। यहाँ पर ठीक है, यहाँ पर ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जीनर भी ओके है। यहाँ पर एक जीनर और है, 2 जीनर, तो इसको भी चेक कर लेते हैं। यहाँ पर ठीक है दोस्तों, जीनर हमारा शॉर्ट नहीं है। अभी यहाँ पर जो है ट्रांजिस्टर, छोटा ट्रांजिस्टर है, इसको भी चेक करना ज़रूरी है। ये देखिए दोस्तों इसमें बीप की साउंड किसी भी ट्रांजिस्टर में नहीं आना चाहिए। हालांकि ओपन भी होता है लेकिन ज़्यादातर जो है शॉर्ट होता है, तो बीप की साउंड नहीं आना चाहिए। तो यहाँ पर भी ठीक है, ये भी ठीक है। दोस्तों स्टेप बाय स्टेप काम करना चाहिए, तभी जो है फाइंड आउट होता है और प्रॉब्लम जो है जल्दी सॉल्व होता है। नहीं तो प्रॉब्लम कहीं और है और काम शुरू कहीं और से कर दिए तो उसमें ज़्यादा टाइम लगता है और भी ज़्यादा माथा ख़राब होता है दोस्तों। तो इसलिए स्टेप बाय स्टेप चेक करना चाहिए। तो हमारा ऑलमोस्ट यहाँ पर जितना भी ट्रांजिस्टर है सभी ओके है, लेकिन इस पर हमको डाउट है। तो सबसे पहले इसको निकालेंगे और दोस्तों वीडियो में बने रहें, मैं आपको दिखाता हूँ इसमें क्या फ़ॉल्ट है। जो भी होगा आपके सामने करूँगा इसको, और जितना मैं करके नहीं दिखाता हूँ उससे ज़्यादा आपको बोल के समझाता हूँ और बताता हूँ। तो इस बात को भी ध्यान में रखें कि हमारी जो वॉइस है उस पर ध्यान दें हमारे, क्योंकि मैं जितना काम करके नहीं दिखाता हूँ उससे ज़्यादा अपने वॉइस के माध्यम से आप लोगों को बताता हूँ। तो अभी क्या करेंगे दोस्तों, इस ट्रांजिस्टर को बाहर निकालेंगे, क्योंकि कई बार होता है कि ट्रांजिस्टर ठीक होता है लेकिन PCB में लगने के कारण से जो है ये रीडिंग गलत भी दिखाता है। ऐसा नहीं है कि ट्रांजिस्टर ही ख़राब हो जाए, यहाँ पर लगे होने से जो है ये गलत रीडिंग दिखाता है। तो जब तक जो ट्रांजिस्टर गलत रीडिंग दिखा रहा है उसको एक बार बाहर करके चेक करें, उसके बाद जो है आगे की ओर बढ़ें। यहाँ पर देखिए हमारा निकल चुका है। अभी इसको चेक करना है
अभी ये जो है ये हमको कंफर्म हो जाएगा कि ये ख़राब है या ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, इस तरह से रख देते हैं और यहाँ पर जो है इसके बेस में नेगेटिव वायर को लगाएंगे, नेगेटिव प्रोब को, और यहाँ पर चेक करेंगे। तो एक बार अच्छी तरीके से देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, इसमें कोई भी रीडिंग नहीं है। यहाँ पर देखते हैं, इसमें भी कोई रीडिंग नहीं है। अभी वापस उल्टा करके चेक करते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों, इसमें कोई भी रीडिंग नहीं है। यहाँ पर देखिए हमारा मल्टीमीटर ओके है। यहाँ पर देखिए कोई रीडिंग नहीं है। हालांकि ये PNP है तो यहाँ से चेक होगा, लेकिन मैं उल्टा करके भी देखा तो इसमें कोई रीडिंग नहीं है। यहाँ से देखते हैं। देखिए दोस्तों, किसी भी पॉइंट पर कोई रीडिंग नहीं है इसका। तो इसका मतलब क्या हुआ? देखिए दोस्तों, कई बार जो है कोई सामान फ्रेश दिखता है लेकिन वो फ्रेश होता नहीं है, और इसमें भी वही समस्या हुआ है। देखिए ये बिल्कुल ही अच्छा है, कहीं से भी जला फटा नहीं है, लेकिन ये ट्रांजिस्टर ख़राब है। ज़्यादातर दोस्तों ये शॉर्टिंग होता है, और शॉर्टिंग होने की वजह से जो है इसमें प्रॉब्लम होता है। लेकिन यहाँ पर क्या है, ये दोस्तों ओपन हो चुका है, अंदर से जो है ये ओपन हो चुका है, और इसके वजह से ये हमारा एम्पलीफायर में शायद इसी के वजह से इस तरह का फॉल्ट आ रहा है। क्योंकि यहाँ पर देखिए दोस्तों, बेस वोल्टेज ये पास अच्छी तरीके से नहीं करेगा, तो हमारा आवाज़ की क्वालिटी कहाँ से बनेगा। तो यहाँ पर फटाफट इसको जो है चेंज करते हैं। पहले मैं दूसरा एक 940 लेता हूँ। देखिए दोस्तों, हमारे पास अभी 940 ट्रांजिस्टर नहीं था, तो यहाँ पर मैं एक दूसरे बोर्ड से, न्यू बोर्ड से जो है यहाँ पर 2 ट्रांजिस्टर निकाला हूँ। यहाँ पर देखिए 15032 और 15033। तो यहाँ पर दोस्तों ये इसके जगह पर लगा सकते हैं इस ट्रांजिस्टर को, लेकिन यहाँ पर दोस्तों एक ट्रांजिस्टर को चेंज नहीं करेंगे। अब यहाँ पर जो 15032 15033 है, इन दोनों को लगाएंगे, और बाकी उधर जो 2073 है, यहाँ पर 2073 है, इसको भी खोलेंगे। तो ये दोनों ग्रुप होता है, और यहाँ पर 940 और 2073 एक ग्रुप का होता है, और ये एक ग्रुप का होता है। तो यहाँ पर डिफरेंस नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ पर देखिए अगर मैं एक ट्रांजिस्टर ये वाला लगा दूँ और एक ट्रांजिस्टर 2073 है, तो ये डिफरेंस हो जाएगा। हालांकि काम करेगा, लेकिन वो तरीका सही नहीं है। तो इसके लिए जो है दोनों को चेंज कर देंगे तो ये बेहतर रहेगा। तो इसको भी खोलते हैं, यहाँ से इसको खोलते हैं। तो यहाँ से स्क्रू खुल चुका है हमारा। तो यहाँ पर देखिए मैं इसको खोल लिया हूँ। हालांकि ये अच्छा है, ठीक है, लेकिन इसको लगाऊंगा नहीं। तो यहाँ पर थोड़ा सा PCB को साफ़ कर लेते हैं पहले। देखते हैं दोस्तों, ये चेंज करने के बाद भी होता है इसका आवाज़ सही, या और भी इसमें कोई फॉल्ट है। तो वीडियो में बने रहें, वीडियो को फुल देखें, वीडियो को स्किप ना करें दोस्तों। अगर आपको कुछ सीखना है और जानना है तो वीडियो को फुल देखा कीजिए। जहाँ तक कोशिश होता है मैं अपने हिसाब से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, हमारा साफ़ हो चुका है, और अभी क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर जो ट्रांजिस्टर में नया ट्रांजिस्टर खोला हूँ, इसको भी चेक करके लगाना है, क्योंकि कई बार ये भी ख़राब निकलता है। तो इसको चेक कर लेना है। यहाँ पर सॉरी, ये जो है NPN है, तो इसको इस तरह से चेक करना है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये ठीक है। अभी इसको चेक करते हैं, ये PNP है। यहाँ पर इसको इस तरह से चेक करना है। यहाँ पर हमारा ठीक है, तो ये PNP है और ये NPN है। यहाँ पर देखिए दोस्तों 15032 जो है ये NPN है, और 15033 PNP है। तो इसको कैसे लगाना है, यहाँ पर देखिए हमारा जो है नेगेटिव साइड, यहाँ पर नेगेटिव साइड जो है PNP लगेगा, और यहाँ पर पॉजिटिव साइड जो है NPN लगेगा। यहाँ पर इस तरह से लगाते हैं। यहाँ पर देखिए इसका पैर थोड़ा उल्टा है, इस तरह से कर लेते हैं। अभी इसको टाइट कर देते हैं।
तो यहाँ पर एक पीस हमारा लग चुका है, अभी दूसरे को लगाते हैं। इसको भी इसी तरह से करना पड़ेगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं ट्रांजिस्टर को टाइट कर लिया हूँ। अभी इसका जो है सोल्डर कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमारा सोल्डर हो चुका है। अभी थोड़ा सा इसको साफ करते हैं पेट्रोल की मदद से। ये दोस्तों साफ करके देखना ज़रूरी है, क्योंकि कई बार होता है, कई बार क्या होता है, यहाँ पर जो सोल्डर किए हम, यहाँ पर आपस में टच हो जाता है और दिखता नहीं है। जब तक उसको साफ़ नहीं करेंगे तो दिखेगा नहीं, तो इसलिए साफ़ करना ज़रूरी है, साफ़ करके देखना चाहिए। तो यहाँ पर जो है ट्रांजिस्टर लगा लिए हैं। अभी इसको जो है चेक करते हैं वापस। तो अभी मशीन को दोस्तों ऑन करते हैं और देखते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसका जो है साउंड क्लियर हो चुका है, बिल्कुल ही क्लीन साउंड हो चुका है। बस यहाँ पर जो है इस ट्रांजिस्टर को चेंज करने की वजह से। तो अभी जो है इसका फिर से वोल्टेज टेस्ट करते हैं। यहाँ पर प्रोब को कर लिए हैं 20 वोल्ट के रेंज में सेट, और इसको फिर से चेक करते हैं। तो एक प्रोब को ग्राउंड करते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर चेक करते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर 0.6 है, 0.6 है यहाँ पर, और यहाँ पर कितना है 0.1। अभी आवाज़ को खोल के देखते हैं इसका। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, हमारा ओके है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आवाज़ खोलने पर जो है बेस वोल्टेज बढ़ रहा है। और इसका यहाँ पर कुछ चेक कर लेते हैं, क्या है यहाँ पर चेक कर लेते हैं हीटिंग वूटिंग। तो देखिए दोस्तों, इसका जो है प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। और अभी मैं वॉल्यूम को बढ़ा करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ से देखिए, मैं वॉल्यूम को बढ़ा रहा हूँ। तो मैं मशीन को कर लिया हूँ बंद। और एक चीज़ और दिखाता हूँ दोस्तों, जो कि मैं पहले बोला था आपको। यहाँ पर देखिए जो आउटपुट ट्रांसफार्मर है, यहाँ पर देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर देखिए इसका जो है, यहाँ पर ये वाइंडिंग पूरी तरीके से जल चुका है। तो मैं कस्टमर से बात किया और कस्टमर को बोला, तो उन्होंने कहा कि ये वाइंडिंग जो है आज नहीं जला है, ये वाइंडिंग लगभग 2 साल से जला हुआ है और ऐसे ही चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पर वाइंडिंग जला तो है, लेकिन ये शॉर्ट नहीं हुआ होगा। अगर शॉर्ट होता तो हमारा एम्पलीफायर चलता नहीं। ये ओपन हो चुका है, इसका वाइंडिंग जो है ओपन हो चुका है, और ये 100 वोल्ट का लाइन का जो वाइंडिंग है वही जला है, तो इसलिए ये चल रहा है। हालांकि ये 100 वोल्ट का जो है, इस पर लाइन अभी नहीं चलेगा, क्योंकि यहाँ पर वाइंडिंग इसका जला है। तो इसमें दोस्तों आपको दिखाया कि क्या फ़ॉल्ट था और कैसे इसको रिपेयर किए, और इसमें विशेष कोई फ़ॉल्ट था नहीं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, इसके जो चैनल में है सभी में जो है जंक लग चुका है। तो इसको चेंज करना पड़ेगा, लेकिन कस्टमर अभी हमको बोला नहीं है। अगर कस्टमर बोलेगा तो उसको चेंज करेंगे। हालांकि मैं प्रेशर डालूँगा कस्टमर पर कि इसको चेंज करें, और अगर करता है तो ठीक है, नहीं करता है तो कोई बात नहीं। तो दोस्तों ये था हमारा एक छोटा सा जानकारी, और
इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने की कोशिश किया कि इस तरह का अगर फॉल्ट आए तो क्या क्या चेक करना चाहिए और कहाँ से इसका फॉल्ट ठीक होगा और कैसे किए हम, और इस तरह से आप भी कर सकते हैं। और फॉल्ट दोस्तों कैसा भी हो, मैं अपने हर वीडियो में लगभग बोलता हूँ कि देखिए फॉल्ट बड़ा नहीं है, आप बड़े हैं, फॉल्ट से बड़े हैं आप। अगर दिमाग लगाएंगे तो फॉल्ट बड़ा नहीं है, उससे बड़ा आप है और हम हैं। तो हमसे बड़ा और आपसे बड़ा ये फॉल्ट नहीं है दोस्तों, आप भी कर सकते हैं। जिस तरह मैं रिपेयर करता हूँ उस तरह आप भी कर सकते हैं, बस थोड़ा सा दिमाग लगाना है। और अगर हमारे वीडियो को ध्यान से देखते हैं तो कुछ ना कुछ आपको ज़रूर सीखने को मिलेगा। और अगर देखने को कम मिले, रिपेयरिंग में देखने को कम मिले, तो मैं अपने वॉइस के माध्यम से ज़्यादातर समझाने की कोशिश करता हूँ। जहाँ तक दोस्तों होता है मैं कोशिश करता हूँ आप लोगों को समझाऊँ और बताऊँ। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा, आप अपना फीडबैक दीजिएगा और बताइएगा। और इसमें आपका कोई कमेंट हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, मैं आपको बताऊँगा। और देखिए दोस्तों, इसमें एक कैपेसिटर में बताया था कि इसमें फुला हुआ है। यहाँ पर देखिए मैं उस कैपेसिटर को भी चेंज कर दिया हूँ। यहाँ पर देखिए 1025 वोल्ट का लगा है, 1000 25 वोल्ट। और यहाँ पर मैं देखिए लगाया हूँ कितने का, यहाँ पर 1000 यूएफ और 50 वोल्ट का। तो हमारे पास ये नहीं था तो इसको लगाया हूँ। हालांकि ये जो है दोस्तों ये लॉन्ग टाइम तक चलेगा। ये तो फट गया है, अभी ये जो है कभी नहीं ख़राब होगा। 50 वोल्ट में लगाए तो इसका जो है कैपेसिटी बहुत ज़्यादा हो गया और ये ख़राब नहीं होगा। तो और इसमें कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। तो अभी एम्पलीफायर को जो है लगाते हैं। तो अभी दोस्तों एम्पलीफायर को जो है टाइट कर लेता हूँ, और टाइट करने के बाद इसको कस के कस्टमर को दे सकते हैं। तो मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में दोस्तों, किसी दूसरे टॉपिक के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। कोई भी कमेंट हो, कोई भी सवाल हो, आप पूछ सकते हैं, मैं आपको बताऊँगा।